अनाउंसमेंट ये है कि अल्लाह भला करे, हम जो है भाई पंजाब जा रहे हैं। सही है। तो खैर माशाल्लाह से भाई एक गुड न्यूज़ थी। गुड न्यूज़ ये है कि माशाल्लाह से भाई ये वाला बछड़ा जो है भाई ये सोल्ड आउट हो गया है। लास्ट वीडियो में जैसे कि मैंने उससे जो दोस्त ऐसे हैं जिन्होंने मुझे काफ़ी टाइम से बोला था उधर भी आप जब पंजाब जाएंगे तो आप जो हमारे लिए खुद जानवर ले आइएगा, वरना उसमें आप लोग के लिए जो है और ऐसे जो ऑफर्स वगैरह या कुछ ऐसे पैकेज बना के दूँ। इसमें यह है कि आप लोग को पलाई के साथ जो है एक अच्छा सोल्ड आउट हो गया। अच्छा माशाल्लाह से सबसे अच्छी बात ये है कि सोल्ड हो के भी है माशाल्लाह से हमारे पास ही जो है इंशाल्लाह बकरीद तक अल्लाह पाक ने चाहे इसको सेहत दे। अल्लाह के फजल करम से और भी जो है परचेजिंग वगैरह भी करनी है, खास और मिड रेंज वाले जो भाई हैं उनके लिए मतलब परचेजिंग वगैरह भी करके लानी है। ये मैंने बोला एक आपको जो है एक ओवरव्यू दिखाऊँ। ये भाई जो है सनसेट जो है चेक कर सकते हैं यहाँ पे माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक और नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। मेरा नाम है ज़ैद, सब मौजूद हूँ भाई फार्म पे। और जैसे कि आप लोगों को भाई लास्ट वीडियो में आप लोग से वादा किया था कि कोशिश करूँगा कि जितना कंसिस्टेंट हो सके उतनी जो है भाई कंसिस्टेंसी के साथ जो है वीडियोस वगैरह अपलोड करें और आप लोगों को भाई कंटेंट वगैरह देते रहें। तो खैर सीन ये है कि भाई आज जो है भाई फार्म पे जो है पहुँच गए थे, सुबह से पहुँचा हुआ था। खैर और अभी का जो अगर मामला दिखाऊँ तो वंडा वगैरह जानवरों को जो है तकरीबन हो गया। बछड़ियों के ये साइड थी, लास्ट टाइम भी बता दिया था। और एक जो है भाई यहाँ पे जो है तकरीबन सारे बछड़े ही हैं। तो खैर अभी सीन ये था कि भाई आज की वीडियो जो है क्यों बना रहे हैं, क्या है आपको पता है, हर चीज़ के पीछे जो है एक रीज़न होता है। तो आज का भी एक जो है मेन रीज़न है, जैसे कि मैंने लास्ट वीडियोज़ में आप लोग से एक बताया था कि एक मतलब एक जिक्र छेड़ा था कि इंशाल्लाह मैं जो है कुछ अनाउंसमेंट वगैरह करूँगा कि आगे जो है कुछ क्या प्लान्स वगैरह हैं क्या नहीं है, क्योंकि काफ़ी टाइम से हम भी गायब थे मार्केट से और ये सब चीज़ें थी। तो मैंने बोला भाई आज जो है अनाउंसमेंट कर देते हैं क्या है क्या नहीं है। पहले तो मैं अगर आपको यहाँ पे जो है जितनी बछड़ियाँ वगैरह हैं तकरीबन कुछ माशाल्लाह से भाई ये जो है आप बछड़ियाँ वगैरह चेक कर सकते हैं। और ये कि इनमें से भी काफ़ी बछड़ियाँ भी हैं जो मतलब फॉर सेल की भी हैं। इंशाल्लाह बहुत जल्द जो है उन पे जो है कोई ऑफ़र जो है इंशाल्लाह एक आध दिन में लगवा के, जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में लगाई थी कि बछड़े की, तो उस पर भी माशाल्लाह से भाई बहुत अच्छा रिस्पॉन्स रहा है। और इंशाल्लाह उम्मीद है कि भाई इसका सौदा बहुत जल्द हो जाएगा, होगा तो इंशाल्लाह वो भी आपको बताएंगे। अच्छा अभी का सीन ये था कि अल्लाह भला करे कि जो अनाउंसमेंट हमने करनी थी उस हवाले से मैंने बोला वीडियो वगैरह बनानी थी, तो मैंने बताया जा आप लोगों को। उससे पहले ये कि ज़रा थोड़ा बहुत आप लोग को जो है भाई दिखा भी देते हैं। ये भाई ये जो है छोटी बछड़ी माशाल्लाह ये हमारे भाई की एक है, तो उनको भी मैंने बोला ज़रा वीडियो में उनको दिखा देते हैं। ये जो है चेक कर लें, छोटी तो बहुत छोटी है। और ये माशाल्लाह से यहाँ पे तकरीबन सारी बछड़ियाँ। अच्छा बात करते हैं कि अब क्या अनाउंसमेंट थी, क्या वीडियो जो है शुरू क्यों करी है, क्या है बछड़ियों का ख़त्म ये। और तो खैर अनाउंसमेंट भाई ये थी कि जैसे कि आप लोगों को पता है कि पिछले कुछ टाइम से जो है मैं मंडीज़ वगैरह जो है कवर नहीं कर रहा था। ख़ास तौर पे मलिर मंडी हो गई या भैंस कॉलोनी हो गई। तो एक तो वो जो मैंने अनाउंसमेंट कही थी कि भाई वो जो है दोबारा जो है कंटिन्यू करेंगे। और दूसरी जो है एक अनाउंसमेंट ये है कि अल्लाह भला करे, हम जो है भाई पंजाब जा रहे हैं। सही है। और पंजाब का सीन ये है कि भाई पंजाब टूर को जो है स्टार्ट करेंगे, लेकिन खैर मंडियाँ जो है ख़ास तौर पर हमें जो है विज़िट करनी है। सही है। मंडियों में बात करी जाए आपकी तो उसमें जो है सबसे पहले भाई मुल्तान मंडी इतवार वाले दिन इंशाल्लाह करेंगे। उसके बाद जो है भाई वहाँ से फिर निकलेंगे तो इतवार को भाई शेखवान करेंगे। अच्छा रवानगी कब है क्या है वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। रवानगी हमारी जो है आपका अल्लाह भला करे जुम्मे को इंशाल्लाह होगी। सही है। और कैसे जा रहे हैं क्या है वो इंशाल्लाह आगे आप लोगों को बताएंगे। और अच्छा क्या पंजाब जाने की वजह क्या है, क्यों जा रहे हैं, क्योंकि माशाल्लाह माल तो फार्म पे जो है अल्हम्दुलिल्लाह है। और क्या ख़रीदना है क्या है, बिल्कुल भाई फार्म पे जो है माल है अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से। और भी जो है परचेजिंग वगैरह भी करनी है, ख़ास और मिड रेंज वाले जो भाई हैं उनके लिए मतलब परचेजिंग वगैरह भी करके लानी है। और बहुत से जो दोस्त ऐसे हैं जिन्होंने मुझे काफ़ी टाइम से बोला था उधर भी आप जब पंजाब जाएंगे तो आप जो हमारे लिए खुद जानवर ले आइएगा। तो ये कि उनसे भी कोऑर्डिनेशन में रहेंगे, कोई अगर चीज़ अच्छी मिली तो उनके लिए भी अच्छी चीज़ ढूंढेंगे। बाकी है कि हाँ किसी भाई ने भी अगर जैसे जानवर वगैरह मंगवाना हो या कुछ इस कोई अगर कोई क्यूरीज वगैरह हो या कुछ चाह रहे हैं कि भाई अगर जैसे पंजाब में क्यों पता है आपको, जो बंदा जाता है एक माल के लिए जाना तो फजूली होता है। बट ये कि इस बार माल ज़्यादा सोचा हुआ है, अल्लाह पाक ने चाहा अगर अच्छे रेट हुए, क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि जो पीछे वीडियोज़ वगैरह आ रही हैं, जो रिपोर्टें आ रही हैं कि पीछे भाई माल जो है भाई काफ़ी ऊपर चल रहा है। तो खैर उसी हवाले से अगर मैं बताऊँ तो अभी तो खैर रेट ऊपर है, लेकिन अल्लाह मालिक है, जब बंदा जाता है लेकिन नियत से उतरता है अल्लाह का नाम लेके तो फिर जो उम्मीद है कि इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो एक अच्छे उसमें मिले। तो खैर ये सीन था कि भाई मैंने बोला आप लोगों को अनाउंसमेंट जो है कर दी जाए, वीडियो बता दिया जाए कि हम जो है पंजाब जो है जा रहे हैं। अच्छा कौन कौन जा रहे हैं मेरे साथ, क्या है क्या नहीं है, ये भी थोड़ा बहुत अगर मैं बताऊँ तो कुछ एक भाई हैं। सही है। वो आप लोग नहीं जानते हो कि वो इंशाल्लाह जब जाएंगे तो ज़रूर मिलवाएंगे। दोस्त यार जा रहे हैं, वलीद भी है और एक आध और वजाद भाई भी हैं। तो हम समझे कि भाई यूसीएफ की एक तरीके से अपने भाइयों की टीम है। और मतलब समझ लें कि यार अपने जो है दोस्त यारों के साथ एक फ़र्स्ट ट्रिप एक ऐसा है जिसमें जो है
हम जो है एज एक फार्मर जो है जा रहे हैं फार्मिंग में, मतलब जब से जा रहे हैं। लास्ट टाइम भी गया था, बट ये था कि वो एक बड़ा ही सडन प्लान था और चीज़ें बस ऐसी थी कि बस जिस दिन जा रहा था उस दिन ही वीडियो अपलोड करी। तो उसमें ये था कि 2-4 लोगों ने, मतलब जो भी 2-4 लोगों ने रब्ता तो काफ़ी नहीं किया था, लेकिन ये था कि बस सौदा जो है 2-3 लोगों का हो पाया था, वो भी एक मंडी की थी। तो इंशाल्लाह इस बार 2 मंडियाँ कवर करेंगे और इंशाल्लाह जितना हो सकेगा तो उतना जो आप लोगों को दिखाएंगे। मोबाइल पकड़ पकड़ के भाई हाथ में दर्द हो गया। तो खैर जानवरों का भी जो है पानी वगैरह चल रहा है, सही है। और इसके बाद जब इनकी साफ़ सफाई वगैरह भी होगी, खरखरा वगैरह भी इनको फिर लगेगा। तो खैर मंडा वगैरह तो इनका हो गया। और ये भाई जो है पानी के लिए जो है ये तमाम जानवर जा रहे हैं। तो ये अनाउंसमेंट थी, मैंने बोला भाई आप लोग को भाई अपडेट दे दी जाए। अच्छा भाई दोस्तों, ये माशाल्लाह से भाई बछड़ा चेक कर सकते हैं आप लोग, सही है। आप लोग बोल रहे होंगे कि भाई ये बछड़ा जो है उधर पे आपने जो है लास्ट वीडियो में दिखाया था, अब क्यों दिखा रहे हैं बार बार, क्या एक ही चीज़ को दिखाते रहेंगे। तो खैर माशाल्लाह से भाई एक गुड न्यूज़ थी। गुड न्यूज़ ये है कि माशाल्लाह से भाई ये वाला बछड़ा जो है भाई ये सोल्ड आउट हो गया है। लास्ट वीडियो में जैसे कि मैंने बोला था कि भाई रेट जो है मैं इसका जो है पैकेज बना के दे देता हूँ, और वो एक तरीके से फाइनल पैकेज ही था। तो हमारे जो है एक भाई हैं आसिफ भाई और इस्माइल भाई, उन्होंने भाई ये जो है बछड़ा जो है वो परचेज़ कर लिया। माशाल्लाह बच्चा जो है काफ़ी अच्छा है, और हमारे पास भी इसको तकरीबन जो है वो तकरीबन 2 महीने के आसपास जो है हो गए और माशाल्लाह से अच्छी प्रोग्रेस वगैरह पे है और अच्छा खा पी रहा है। दूसरी बात ये है कि भाई वैक्सीनेशन वगैरह भी जो है इसकी तकरीबन जो है ऑलमोस्ट हुई भी हैं कुछ, और कुछ जो है भाई वो जो है वो टाइम जो है हो भी जाएंगी। अक्सर वैक्सीनेशन तो हुई भी हैं। तो खैर माशाल्लाह से भाई ये मैंने बोला ये बता दिया जाए कि ये बछड़ा है सोल्ड आउट हो गया। और अच्छा माशाल्लाह से सबसे अच्छी बात ये कि सोल्ड हो के भी ये माशाल्लाह से हमारे पास ही जो है इंशाल्लाह बकरा ईद तक अल्लाह पाक ने चाहे इसको सेहत दे तो, और उनकी कुर्बानी कबूल फरमाए आसिफ भाई और इस्माइल भाई की, तो हमारे पास ही रहेगा। तो ज़रा भाई को बोलते हैं ज़रा इसकी जो एक बार इसको ज़रा चला के ज़रा इसको ज़रा दिखा दें। खैर माशाल्लाह से बछड़ा आप लोग के सामने ही है, और ये भाई चेक कर सकते हैं। अच्छा जो है माशाल्लाह से है भी सीधा साधा यार, मतलब कोई मार धाड़ वाला नहीं है, वो वाला सीन है। तो खैर ये भाई मैंने बोला एक आप लोग को अपडेट दे दीजिए। चलें दोस्तों, मैं बस यहाँ पे वीडियो को जो है एंड करता हूँ, ठीक है। और बस ये अपडेट थी इंशाल्लाह आप लोगों को, जैसे कि मैंने आज जो है दिखाया कि माशाल्लाह एक बछड़ा हमारा जो है सोल्ड आउट हुआ है, सही है। और कोशिश होगी कि अब जो है आगे जो है वीडियो में इंशाल्लाह कोशिश करूँगा कि एक आध दिन में जो वीडियो बनाऊँ उसमें आप लोग के लिए जो है और ऐसे जो ऑफ़र्स वगैरह या कुछ ऐसे पैकेज बना के दूँ इसमें ये कि आप लोगों को पलाई के साथ जो है एक अच्छा जो है एक रिलीफ भी मिल जाए और कुर्बानी के लिए मतलब अच्छा जानवर मिल जाए, और फिर ये कि पलाई वगैरह आप लोग आके जो है शौक भी कर सकते हैं। तो ये सीन था। बाकी ये मैंने बोला एक आपको जो है एक ओवरव्यू दिखाऊं। ये भाई जो है सनसेट जो है चेक कर सकते हैं यहाँ पे माशाल्लाह। ये जो है एक ओवरव्यू माशाल्लाह फार्म का, अल्लाह पाक जो है नज़रों से बचाए। माशाल्लाह का कमेंट जो है भाई लाजमी आप लोग भाई कर दिया करें। और ये जो है बस यहाँ पे जो है वीडियो को रखूँगा, और बस दुआओं में याद रखें, क्योंकि आगे जो है आपको पता है बस पंजाब टूर मारना है, फिर इंशाल्लाह देखें वहाँ से क्या होता पाता है, क्या है, कितना माल आता है, क्या नहीं है। और कोशिश होगी कि भाई जितने भाई वगैरह जो है रब्ता करें जितना माल वगैरह के, तो उनकी भी जो है डिमांड वगैरह पूरी करें। तो ये मैं वीडियो को रखता हूँ, जब तक के लिए भाई दें इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।